We have studied various units for finding concentration of a solution. हमने बहुत सारे अलग-अलग units पढ़े concentration of a solution find करने के लिए. जैसे concentration of a solution can be expressed in terms of molarity, फिर molality, फिर mole fraction, percentage by mass, percentage by weight, percentage by volume, percentage of mass by volume, parts per million. तो ये सब हम लोग ने पढ़ा. इसके अलावा हमने देखा था कि और एक यूनिट है concentration of a solution मापने का, which is normality. Now we want to understand this unit of expressing the concentration of a solution, which is normality. Normality find करने के लिए हम लोग को एक concept लगेगा, that is the concept of equivalent weight. Normality निकालने के लिए हम लोग को equivalent weight का concept आना चाहिए. तो इसीलिए पहले हम लोग normality को नहीं पढ़ते, normality हम लोग next section में पढ़ेंगे और हम लोग थोड़ा break लेके यहाँ पे equivalent weight का concept पहले समझेंगे. ये equivalent weight का concept हमें normality में use होगा और normality हम लोग solution का find कर पाएंगे. So let us start with our today's topic, which is equivalent weight, finding equivalent weight. Equivalent weight find करना बहुत ही आसान है. Most of the students do not know how to find equivalent weight. बहुत students को confusion होता है, ये hard लगता है, but it is very very simple. अगर तुम्हें molecular weight निकालना आता है, if you know how to find the molecular weight, then you almost know how to find the equivalent weight. Molecular weight निकालना तो mostly हर बच्चे को आता है, it is very very easy. जैसे अगर किसी ने पूछा molecular weight of sodium hydroxide, NaOH का molecular weight, तो क्या आएगा? Sodium का atomic weight, which is 23, oxygen का atomic weight, which is 16, hydrogen का atomic weight, which is 1. तो जो भी आएगा, that is the sodium hydroxide molecular weight. Calcium hydroxide का कैसे निकलेगा? Calcium atomic weight 40, hydroxide O और H 16 plus 1, oxygen का 16, hydrogen का 1, और ऐसे दो OH groups है, तो ये हमारा आ जाएगा molecular weight of calcium hydroxide. अगर HCl का निकालना है, तो HCl का कैसे निकलेगा? Hydrogen का atomic weight 1, chlorine का atomic weight 35.5, तो this will be 36.5. तो ऐसे हम लोग molecular weight किसी भी substance का निकाल सकते हैं. H2SO4 का कैसे निकालेंगे? दो hydrogen, 2 into 1, एक sulfur, 32, oxygen 4, 4 into 16. तो that is how we will find the molecular weight. ये calculation करेंगे ये 98 आएगा, ये calculation करेंगे ये 40 आएगा, तो we can find the molecular weight very very easy. ये तो बहुत ही आसान है. अब molecular weight से equivalent weight कैसे निकलेगा? Equivalent weight is molecular weight upon n factor. N factor मतलब क्या? A, B, C, D. N factor का मतलब क्या है? A, B, C, D. That's it. A, B, C, D. A stands for acidity of a base. A क्या है? Acidity of a base. A हम लोग क्यों लिखा? A stands for acidity of a base. B stands for basicity of an acid. C stands for total charge on the cation. Total charge on the cation of the salt. Or phir D stands for difference in oxidation number. D stands for difference in oxidation number. Ye kis mein hoga? Ye redox reactions mein hoga. 11th standard mein sabne padha hai redox reaction. Nahi padha hai, to aage jaake hum padhenge. Okay? Hum log equivalent weight nikalte hai acid ka, बेस का, सॉल्ट का और रिडॉक्स रिएक्शंस में. ओके, वी फाइंड द इक्विवेलेंट वेट फॉर अ एसिड, फॉर अ बेस, फॉर अ सॉल्ट एंड फॉर रिडॉक्स रिएक्शंस. चार जगह पे हम लोग इक्विवेलेंट वेट निकालेंगे, एसिड, बेस, सॉल्ट एंड रिडॉक्स रिएक्शंस में. ओके, तो एसिड का कैसे निकलेगा, बेस का कैसे निकलेगा? ए स्टैंड्स फॉर एसिडिटी ऑफ अ बेस, which is number of replaceable hydroxide. Base में hydroxide होते हैं, जैसे NaOH base है, तो इसमें कितने hydroxide है? एक hydroxide है, तो यहाँ पे n factor कितना आएगा? 1. ये number of moles नहीं है,
ये n फैक्टर है, n फैक्टर ऑफ अ बेस व्हिच इज 1. फिर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में n फैक्टर कितना आएगा? हाउ मेनी हाइड्रोक्साइड इन कैल्शियम हाइड्रोक्साइड? वी हैव 2 हाइड्रोक्साइड, n फैक्टर कितना है? 2. फिर HCl, HCl एसिड है या बेस है? HCl इज अ एसिड. तो एसिड, एसिड में क्या होता है? बेसिसिटी ऑफ एसिड. एसिड का क्या होता है? बेसिसिटी. बेसिसिटी एसिड का प्रॉपर्टी है, एसिडिटी बेस का प्रॉपर्टी है. वी टॉक अबाउट एसिडिटी ऑफ अ बेस एंड बेसिसिटी ऑफ अ एसिड. ओके, तो इसीलिए HCl, HCl इज अ एसिड. वी टॉक अबाउट इट्स बेसिसिटी एंड बेसिसिटी इक्वल्स नंबर ऑफ रिप्लेसेबल हाइड्रोजन H प्लस. बेसिसिटी इक्वल्स नंबर ऑफ रिप्लेसेबल हाइड्रोजन. HCl में कितने हाइड्रोजन रिप्लेस हो सकते हैं? 1. एक ही हाइड्रोजन है तो इसीलिए n फैक्टर कितना आएगा? 1. H2SO4 में कितना आएगा n फैक्टर? कितने हाइड्रोजन है? 2 हाइड्रोजन कैन बी रिप्लेस्ड, तो इसीलिए n फैक्टर कितना आएगा? 2. दो हाइड्रोजन है H2SO4 में, दो हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन है, इसीलिए क्या होगा? 2 हाइड्रोजन. 2 हाइड्रोजन कैन बी रिप्लेस्ड, तो इसीलिए 2 हाइड्रोजन की वजह से n फैक्टर कितना है? 2. n फैक्टर निकालना बहुत ही आसान है. जैसे मैंने बताया एसिड के लिए नंबर ऑफ रिप्लेसेबल हाइड्रोजन, हाइड्रोजन कितने हैं? बेसिस के लिए नंबर ऑफ रिप्लेसेबल OH माइनस हाइड्रोक्साइड, OH माइनस कितने हैं? ओके, सो दैट इज गिविंग अस व्हाट? द एसिडिटी ऑफ अ बेस एंड बेसिसिटी ऑफ अ एसिड. सॉल्ट के लिए क्या है? टोटल चार्ज ऑन द कैटायन ऑफ द सॉल्ट, टोटल चार्ज ऑन द कैटायन ऑफ द सॉल्ट. जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैंने सॉल्ट लिया NaCl, तो इसमें कैटायन कौन है? सोडियम. तो Na प्लस, प्लस 1 चार्ज है, तो NaCl का n फैक्टर कितना होगा? 1. NaCl का n फैक्टर 1, क्योंकि चार्ज ऑन कैटायन, सोडियम कैटायन पे कितना चार्ज है? 1. तो n फैक्टर इज 1. Na2CO3, Na2CO3 में कैसे होगा? Na2CO3 we can write as 2Na plus plus CO3 2 minus. तो एक सोडियम पे प्लस 1 चार्ज, दो सोडियम पे प्लस 2 चार्ज, तो Na2CO3 पे n फैक्टर कितना होगा? 2. ओके, फिर AlCl3, AlCl3 अगर देखेंगे एल्यूमिनियम क्लोराइड, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं एल्यूमिनियम क्लोराइड को, AlCl3 can be thought of as Al plus 3 plus 3Cl minus. तो टोटल चार्ज ऑन कैटायन पे कितना चार्ज है? प्लस 3. टोटल चार्ज ऑन कैटायन कितना है? प्लस 3. तो AlCl3 का n फैक्टर कितना होगा? 3. ओके, फिर अगर नेक्स्ट एग्जांपल ले Al2SO4 thrice. ओके, तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो लेट मी राइट इट Al2SO4 thrice. सो दिस कैन बी रिटन एज, एल्यूमिनियम पे चार्ज प्लस 3 है लेकिन दो एल्यूमिनियम है, तो 2Al plus 3 plus 3SO4 2 minus. सल्फेट के तीन एनायंस है हमारे पास, सल्फेट के तीन एनायंस है, एल्यूमिनियम के दो कैटायंस है, एल्यूमिनियम कैटायंस दो है, सल्फेट एनायंस तीन है. ओके, अब इस पर टोटल चार्ज कितना है कैटायन पे? एक एल्यूमिनियम पे प्लस 3 लेकिन दो एल्यूमिनियम है, तो टोटल चार्ज प्लस 6. तो इसीलिए Al2SO4 thrice का n फैक्टर आएगा 6. तो दिस इज हाउ वी कैलकुलेट द n फैक्टर. इज इट डिफिकल्ट? सोचो थोड़ा, n फैक्टर निकालना मुश्किल है क्या? फर्स्ट ऑफ ऑल सी ऑल दिस, n फैक्टर तुम्हें समझ में आ रहा है कि यहां तक? दीज थ्री आर एक्सेप्शंस, ये थ्योरी एक्सेप्शन है, ये हम लोग देखेंगे अभी. बट फर्स्ट ऑफ ऑल यू मेक श्योर यू अंडरस्टैंड ऑल द अदर्स. NaOH बेस है, तो बेस का एसिडिटी होता है, एसिडिटी मतलब रिप्लेसेबल OH माइनस. एसिडिटी में हम लोग क्या देख रहे हैं? देखो NaOH इज अ बेस, बेस का क्या होता है? एसिडिटी मींस नंबर ऑफ रिप्लेसेबल OH माइनस. तो OH माइनस कितने हैं इसके पास? एक ही OH माइनस है, तो n फैक्टर 1 हो गया. कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बेस, तो बेस का एसिडिटी बात करेंगे, एसिडिटी ऑफ अ बेस, इसका एसिडिटी मतलब नंबर ऑफ रिप्लेसेबल OH माइनस, दो OH माइनस रिप्लेस हो सकते हैं, दो OH माइनस, तो इसलिए n फैक्टर 2. HCl एसिड, एसिड है तो इसीलिए क्या? एसिड का बेसिसिटी होता है, बेसिसिटी ऑफ अ एसिड, बेसिसिटी ऑफ अ एसिड मतलब नंबर ऑफ रिप्लेसेबल H प्लस, बेसिसिटी ऑफ अ एसिड नंबर ऑफ रिप्लेसेबल H प्लस. तो कितने हाइड्रोजन रिप्लेस हो सकते हैं इसमें? एक हाइड्रोजन, तो इसलिए n फैक्टर 1. फिर H2SO4
कितने हाइड्रोजन रिप्लेस हो सकते हैं, दो हाइड्रोजन, तो n फैक्टर 2. H3PO4 इज अ एक्सेप्शन. हम लोग देखेंगे थोड़ा ये तीनों थोड़ा अलग क्यों है वो हम लोग थोड़ा पढ़ेंगे आगे इनका स्ट्रक्चर बना के. बाय मेकिंग द स्ट्रक्चर्स वी विल अंडरस्टैंड देम. बट फॉर नाउ वी विल स्किप टू NaCl. NaCl क्या है? सॉल्ट. सॉल्ट के लिए क्या है? टोटल चार्ज ऑन द कैटायन ऑफ द सॉल्ट. तो सोडियम क्लोराइड में कैटायन सोडियम है, प्लस वन चार्ज है, तो एन फैक्टर कितना है? 1. Na2CO3, हाउ मेनी सोडियम? 2 सोडियम्स. तो 2 सोडियम, एक सोडियम पे प्लस 1 चार्ज, 2 सोडियम पे प्लस 2 चार्ज, तो 2 इज द एन फैक्टर. AlCl3, इट कैन बी रिटन एज Al प्लस 3 प्लस 3 Cl माइनस. तो एल्यूमिनियम पे कितना चार्ज है? प्लस 3. फिर Al2SO4 थ्राइस, इस पे क्या होगा? 2Al प्लस 3 प्लस 3 SO4 2 माइनस. तो 2Al प्लस 3, एक Al पे प्लस 3 चार्ज, 2 Al पे प्लस 6 चार्ज, तो 6 इज द टोटल चार्ज. तो n फैक्टर आएगा 6. तो ऐसे हम लोग ने एसिड बेस और सॉल्ट के लिए हम लोग ने n फैक्टर निकाला. अब उसके बाद हम लोग ये तीन एक्सेप्शन का बात करते हैं. तो लेट अस अंडरस्टैंड दिस थ्री एक्सेप्शंस फर्स्ट. तो तीन एक्सेप्शन कौन से हमारे पास? H3PO4, H3PO3, H3PO2. ओके, तो तीन ये एसिड्स हम लोग जो याद रखेंगे. तो H3PO4 का पहले हम लोग स्ट्रक्चर बनाते हैं. तो लेट अस मेक द स्ट्रक्चर ऑफ H3PO4. तो इसमें फास्फोरस हम लोग सेंट्रल एटम बनाएंगे. फास्फोरस का वैलेंसी होता है 5, तो टोटल 5 बॉन्ड बनाना चाहिए. 5 बॉन्ड में से उसने हाइड्रोक्साइड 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 3 बनाए और एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ बना लिया. तो दिस इज द कंप्लीट स्ट्रक्चर ऑफ H3PO4. ऐसा स्ट्रक्चर होता है. अब ये स्ट्रक्चर कैसे बनाना है? दिस वी हैव सीन इन केमिकल बॉन्डिंग. हम लोग ने केमिकल बॉन्डिंग टॉपिक में 11th स्टैंडर्ड में ये बात किया है. अगर किसी को डाउट होगा हाउ टू मेक द स्ट्रक्चर्स ऑफ H3PO4, H3PO3, H3PO2, रिफर केमिकल बॉन्डिंग. केमिकल बॉन्डिंग केमिस्ट्री का टॉपिक है जहां पे हम लोग ने ये स्ट्रक्चर्स बनाना सीखा है. ओके, फिर उसके बाद नेक्स्ट स्ट्रक्चर H3PO3. ओके, फिर से फॉस्फोरस का वैलेंसी 5 है, तो यहाँ पे हम लोग OH एक आएगा और एक OH ग्रुप आएगा. फिर उसके बाद हम लोग के पास डबल बॉन्ड होगा जैसे पहले था. फिर एक हाइड्रोजन होगा, सिर्फ हाइड्रोजन. ओके, तो H3PO3, H3PO3 का स्ट्रक्चर बन गया. सो दिस इज H3PO3 स्ट्रक्चर. ओके, फिर नेक्स्ट कमिंग टू द H3PO21, H3PO2 वाला स्ट्रक्चर कैसा बनेगा? फिर से फास्फोरस का वैलेंसी 5 है, तो इसमें एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन बनेगा, एक OH ग्रुप रहेगा, एक हाइड्रोजन रहेगा और एक हाइड्रोजन रहेगा. अगेन, ये स्ट्रक्चर कैसे बनाना है? दिस वी हैव सीन इन केमिकल बॉन्डिंग. ओके, अब इसमें हम लोग को क्या नोटिस करना है? एसिड्स है तीनों, ऑल थ्री आर एसिड्स. दे आर नॉट वेरी स्ट्रॉन्ग एसिड्स कंपैरेटिवली, दे आर वीक एसिड्स, बट एटलीस्ट दे आर एसिड्स. तो एसिड के लिए हम लोग किसका बात करते हैं? बेसिसिटी, विच इज नंबर ऑफ रिप्लेसेबल हाइड्रोजन. ओके, तो कितने हाइड्रोजन रिप्लेस हो सकते हैं? तो वो ही हाइड्रोजन रिप्लेस होगा जो हाइड्रोक्साइड में होगा. H in OH is replaceable. H plus in OH minus is replaceable. जो हाइड्रोजन OH ग्रुप में होगा वही रिप्लेस हो सकता है. सिर्फ हाइड्रोजन है वो रिप्लेस नहीं होगा. ये हाइड्रोजन रिप्लेस नहीं होगा, ये हाइड्रोजन रिप्लेस नहीं होगा, ये हाइड्रोजन रिप्लेस नहीं होगा. क्यों नहीं होगा? तो थोड़ा हम लोग सोचते हैं इसका स्ट्रक्चर कैसा दिखेगा. तो OH ग्रुप है ना यहाँ पे, दिस इज OH. ओके, अब एसिड है तो H plus छोड़ना चाहिए. एसिड डोनेट्स H प्लस. एसिड क्या करता है? H प्लस डोनेट करता है. क्यों डोनेट करता है? क्योंकि ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है. ऑक्सीजन इज इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम. इलेक्ट्रोनेगेटिव है इसीलिए इसने इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ खींच लिया. तो ये हाइड्रोजन प्लस फ्री हो जाएगा बाहर निकलने के लिए. दिस इज रिप्लेसेबल हाइड्रोजन. ये कौन सा हाइड्रोजन है? रिप्लेसेबल हाइड्रोजन. रिप्लेसेबल हाइड्रोजन मतलब ये हाइड्रोजन निकल जाएगा. ओके, ये हाइड्रोजन निकल जाएगा. ये हाइड्रोजन निकलेगा क्या? नहीं. क्यों नहीं निकलेगा? क्योंकि ये हाइड्रोजन बॉन्डेड है फास्फोरस से. फास्फोरस बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं है, तो फास्फोरस इलेक्ट्रॉन नहीं खींच रहा है, तो ये हाइड्रोजन क्यों निकलेगा? इसके पास अच्छा खासा शेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है. फास्फोरस और हाइड्रोजन का जो बॉन्ड है, दिस इज अ स्टेबल बॉन्ड. स्टेबल बॉन्ड मतलब दोनों के पास अच्छे खासे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है. फास्फोरस के पास भी इलेक्ट्रॉन है, हाइड्रोजन के पास भी इलेक्ट्रॉन है. जो शेयरिंग किया है वो जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड होगा, दैट बिलोंग्स टू हाइड्रोजन एज वेल एज फॉस्फोरस. ओके, तो यहां पे
ये हाइड्रोजन खुश है अपने शेयर से, ये निकलेगा नहीं. दिस इज नॉट अ रिप्लेसेबल हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन रिप्लेस नहीं होगा. लेकिन OH में हाइड्रोजन रिप्लेस होगा. क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये इलेक्ट्रॉन्स खींच लेता है. O एंड H फॉर्म अ कोवेलेंट बॉन्ड, बट ऑक्सीजन बीइंग इलेक्ट्रोनेगेटिव इट पुल्स ऑल द इलेक्ट्रॉन क्लाउड टुवर्ड्स इटसेल्फ एंड हाइड्रोजन इज लेफ्ट विथ ऑलमोस्ट नो शेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. तो इसीलिए वो हाइड्रोजन H प्लस फॉर्म में बाहर निकल जाता है. हाइड्रोजन कम्स आउट इन विच फॉर्म? H प्लस फॉर्म. तो OH वाला हाइड्रोजन रिप्लेस हो सकता है. तो हम लोग को OH वाले हाइड्रोजन निकालने हैं, वही हाइड्रोजन निकलेंगे बाहर. तो OH वाले हाइड्रोजन यहां कितने हैं? तो देखो H3PO4 में तीन हाइड्रोजन OH में है. OH, OH, OH. तो इसमें तीनों हाइड्रोजन निकल सकते हैं. यहां से H प्लस निकलेगा, यहां से H प्लस निकलेगा, यहां से H प्लस निकलेगा. तीन हाइड्रोजन निकलेंगे, इसीलिए N फैक्टर मतलब नंबर ऑफ रिप्लेसेबल हाइड्रोजन इज 3. H3PO4 के लिए नंबर ऑफ H प्लस रिप्लेसेबल H प्लस इज 3. ओके, तो N फैक्टर कितना है? 3. ओके, H3PO3 के लिए देखते हैं. H3PO3 इसका स्ट्रक्चर ऐसा है, कितने OH है? 2 OH है. ओके, तो एक हाइड्रोजन यहां से निकला, एक हाइड्रोजन यहां से निकलेगा, तो दो हाइड्रोजन निकलेंगे. तो यहां से दो हाइड्रोजन निकलेंगे, ये हाइड्रोजन नहीं निकलेगा. दिस हाइड्रोजन इज नॉट रिप्लेसेबल. ओके, ये हाइड्रोजन खुश है वहां पे कोवेलेंट बॉन्ड में, उसको अच्छा खासा शेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन मिला है. द शेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इट हैज इज सफिशियंट. जबकि यहां पे ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन हड़प लिया है, इसीलिए हाइड्रोजन निकलेगा. यहां पे भी ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन हड़प लिया है कोवेलेंट बॉन्ड का, इसीलिए हाइड्रोजन निकलेगा. तो दो हाइड्रोजन निकलेंगे. हाउ मेनी हाइड्रोजन विल बी रिप्लेस? 2. तो इसीलिए H3PO3 में N फैक्टर है 2. H3PO2 देखते हैं. H3PO2 का स्ट्रक्चर ऐसा है, तो इसमें एक OH बॉन्ड है. कितना OH बॉन्ड है? एक OH बॉन्ड है. तो OH बॉन्ड में ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन खींच लिया, हाइड्रोजन H प्लस फॉर्म में बाहर निकल गया, तो ये रिप्लेसेबल हाइड्रोजन बन गया. तो कितना रिप्लेसेबल हाइड्रोजन है? एक ही है. ये हाइड्रोजन खुश है, ये दोनों हाइड्रोजन फॉस्फोरस के साथ बॉन्ड बना के खुश है. वो लोग इलेक्ट्रॉन क्लाउड से उनको इलेक्ट्रॉन क्लाउड सफिशियंट मिला है, दे आर हैप्पी. दे विल नॉट गेट रिप्लेस, दे विल नॉट कम आउट ऑफ द स्ट्रक्चर. बट दिस OH वाला हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड ऑक्सीजन ने खींच लिया है, तो ये हाइड्रोजन डेफिशियंट ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो वो H प्लस फॉर्म में बाहर निकल जाएगा. सो दिस इज अ रिप्लेसेबल हाइड्रोजन. तो इसीलिए सिर्फ एक रिप्लेसेबल हाइड्रोजन है OH वाला. तो इसीलिए H3PO2 का N फैक्टर कितना है? 1. तो N फैक्टर निकालना तो हम लोग को अब आ गया. तो बस उसके बाद हम लोग मॉलिकुलर वेट को N फैक्टर से डिवाइड कर देंगे एंड वी विल फाइंड द इक्विवेलेंट वेट ऑफ ईच ऑफ द एसिड, बेस और सॉल्ट. तो कैसे करेंगे? लेट अस टॉक अबाउट सम एग्जांपल्स. लेट अस से फर्स्ट एसिड लेते हम लोग. तो एसिड में पहले हम लोग HCl लेते हैं. लेट अस फर्स्ट अबाउट इक्विवेलेंट वेट ऑफ HCl. तो इक्विवेलेंट वेट ऑफ HCl is equal to molecular weight of HCl upon N factor of HCl. Molecular weight कितना है? 36.5. क्यों? Hydrogen का atomic weight 1, chlorine का atomic weight 35.5. तो 1 plus 35.5 becomes 36.5 molecular weight. Upon N factor कितना है? 1. ये तो calculate करके बताया मैंने यहाँ पे. तो इसीलिए क्या आएगा answer? Equivalent weight of HCl equals its molecular weight, which is 36.5. Similarly, if I talk about equivalent weight of H2SO4, तो ये कितना आएगा? Molecular weight of H2SO4 upon N factor. तो molecular weight H2SO4 का हम लोग ने calculate किया 98. अब N factor कितना है? तो N factor of H2SO4 is 2. तो यहाँ पे 2 आ जाएगा. तो 49 grams per mole. This is the equivalent weight of H2SO4. देखो, molecular weight H2SO4 का कितना है? 98. Equivalent weight H2SO4 का कितना है? 49. Okay? तो आधा आ गया. तो यहाँ पे थोड़ा change है. फिर उसके बाद अगर हम लोग NaOH का बात करें, sodium hydroxide, NaOH. Okay? तो molecular weight of NaOH कितना है? 23 plus 16 plus 1. तो this is 40. तो कितना आ जाएगा ये? 40. Upon N factor कितना है? N factor बेस के लिए नंबर ऑफ OH माइनस, तो नंबर ऑफ OH माइनस विच इज 1, तो 1 आएगा. तो ये कितना आएगा? 40 ग्राम्स पर मोल. फिर इक्विवेलेंट वेट ऑफ नेक्स्ट, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का कितना आएगा? मॉलिकुलर वेट अपॉन एन फैक्टर. मॉलिकुलर वेट कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का कितना है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इज 40
plus 16 plus 1 into 2. Okay, तो जो भी आएगा, कितना आएगा ये? 16 plus 1, 17. 17 into 2, 34. 34 plus 40, 74. तो 74 upon n factor is number of OH minus, कितना OH minus है? 2 hydroxide, 2 divided by 2. तो आधा कितना होगा? 37. तो ये कितना आएगा? 37 gram per mole. तो isn't it easy? सिंपल है, मॉलिक्यूलर वेट निकालो, n फैक्टर से डिवाइड करो. कोई अगर सॉल्ट लेना है तो सॉल्ट ले लो, NaCl. ओके, तो NaCl ले लिया मैंने, दिस इज अ सॉल्ट. तो यहां पे मॉलिक्यूलर वेट अपॉन n फैक्टर, मॉलिक्यूलर वेट कितना है? 23 प्लस 35.5. सोडियम इज 23 एटॉमिक वेट एंड क्लोरीन इज 35.5, सो इट बिकम्स 858.5. तो 58.5 आएगा अपॉन n फैक्टर कितना है? 1, बिकॉज़ चार्ज ऑन के टाइम प्लस वन, तो 58.5 आ जाएगा. अब अगर रिडॉक्स रिएक्शन है, अगर तुमने रिडॉक्स रिएक्शन नहीं पढ़ाया तो दिस इज अ चैप्टर विच विल सी इन 11th सिलेबस. रिडॉक्स रिएक्शन इज रिडक्शन ऑक्सीडेशन रिएक्शन. जैसे अगर आयन फेरस फॉर्म से फेरिक फॉर्म में जा रहा है, Fe3+, Fe+2 वो बिकम्स Fe+3 इन वन रिएक्शन. तो व्हाट इज द चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर? यहां पे ऑक्सीडेशन नंबर कितना है? 2. यहां पे ऑक्सीडेशन नंबर कितना है? 3. तो व्हाट इज द चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर? 3 माइनस 2. तो डिफरेंस इन ऑक्सीडेशन नंबर विल बी 3 माइनस 2 विच इज 1. तो n फैक्टर वहां पे रिडॉक्स रिएक्शन में चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर होगा. द टोटल चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर इक्वल्स द डिफरेंस इन ऑक्सीडेशन नंबर इक्वल्स द n फैक्टर फॉर रिडॉक्स रिएक्शंस. तो ऐसा हमारा कांसेप्ट है इक्विवेलेंट वेट फाइंड करने का. वंस यू अंडरस्टैंड दिस कांसेप्ट थरोली, इक्विवेलेंट वेट अगर अच्छे से निकालने आ गया, एसिड का, बेस का, सॉल्ट का, रिडॉक्स रिएक्शंस का, देन यू विल बी इजीली एबल टू कैलकुलेट नॉर्मैलिटी. नॉर्मैलिटी कैलकुलेट करना बहुत ही आसान हो जाएगा इफ यू अंडरस्टैंड दिस कांसेप्ट ऑफ इक्विवेलेंट वेट. इक्विवेलेंट वेट इक्वल्स मॉलिक्यूलर वेट अपॉन एन फैक्टर, वेर एन फैक्टर इज ए बी सी डी, इज एसिडिटी ऑफ अ बेस विच इज नंबर ऑफ रिप्लेसेबल हाइड्रोक्साइड, फिर बी इज बेसिसिटी ऑफ एसिड विच इज नंबर ऑफ रिप्लेसेबल एच प्लस, फिर उसके बाद सी इज टोटल चार्ज ऑन द कैटायन ऑफ द सॉल्ट, डी इज डिफरेंस इन ऑक्सीडेशन नंबर फॉर द रिडॉक्स रिएक्शन, दैट इज चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर फॉर द रिडॉक्स रिएक्शन. तो ये कंसेप्ट से वी कैन इजिली फाइंड इक्विवेलेंट वेट इन केमिस्ट्री.